Vyom Yadav, ma'am, I'm 17 and I do gym and my elbow, neck, shoulders, hip joints crack when I do stretches but without pain. What should I do? कुछ नहीं करना है. No need to do anything about it. पहले हम लोग ऐसा मानते थे कि कैल्शियम की कमी की वजह से ऐसा होता है, लेकिन कैल्शियम की कमी की वजह से नहीं होता, ये बेसिकली डिहाइड्रेशन की वजह से होता है. तो व्हेन यू आर डूइंग जिम ड्यूरिंग योर वर्कआउट आप सिप्स ऑफ वाटर लीजिए. जस्ट बिफोर योर जिम ऑल्सो हैव सम वाटर. प्रेफरेबल है कि आप इलेक्ट्रल या फिर कोई भी इलेक्ट्रोलाइट रिच पानी आप लीजिए. यू कैन पुट इलेक्ट्रल पाउडर का सैशेट आप डालकर उसका घोल बनाकर जिम के पहले आप थोड़ा सा पी लीजिए. जिम करते समय भी थोड़ा सा पीते रहिए, तो उसकी वजह से आपका जो क्रैकलिंग होता है जो जॉइंट में वो कम्प्लीटली ठीक हो जाएगा. ओके, इट इज़ बिकॉज ऑफ डिहाइड्रेशन.